الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة العلق اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرا باسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم فقال تبارك وتعالى كما ورد في سورة الرحمن الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان وقال عز وجل كما ورد في سورة الحديد هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وَإِنَّ اللَّهَ بِكُمْ لَرَؤُوفٌ رَحِيمٌ وقال جل وعلا كما ورد في سورة الفتح هُوَ الَّذِي أَرْسَلَ رَسُولَهُ بِالْهُدَى وَدِينِ الْحَقِّ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا صدق الله العظيم وعن عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه رواه الإمام البخاري رحمه الله وعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين رواه الإمام مسلم رحمه الله رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين آمين معزز حاضرین آپ کے علم میں ہے کہ آج میری آمد جو آپ کے شہر میں ہوئی اور اس مرتبہ بہت جلدی دوبارہ آنا ہو گیا زیادہ دن نہیں گزرے کہ میں یہاں کا ایک چکر لگا گیا تھا اور جامع مسجد میں غلہ منڈی کی ایک میرا خطاب بھی ہوا تھا لیکن یہ آمد اصل میں جیسا کہ آپ کے علم میں ہے الہدا لائبریری کے افتتاح کے لیے ہے صرف الہدا کے نام سے آپ کو ایک ٹی وی پروگرام بھی یاد آ گیا ہوگا جو کافی طویل عرصے تک ہمارے ہاں نیشنل ہک اپ پر درس قرآن کا ابتدائی پروگرام وہی تھا کہ جس سے یہ سلسلہ شروع ہوا بعد میں جب وہ میرا سلسلہ بند کر دیا گیا تو کچھ دوسرے حضرات جو ہیں اس میں حصہ لیتے رہے لیکن مجھے ایک اطمینان ہے کہ اس خیر کے سلسلے کا آغاز مجھ سے ہوا تھا ہم جو بھی کام کر رہے ہیں اس میں کچھ نہ کچھ حصہ میرا شامل رہے گا اس کے ثواب میں اس کے خیر میں قرآن مجید کے بارے میں یہ جان لیجئے کہ دنیا کی تاریخ کا عظیم ترین انقلاب جو برپا ہوا جس سے زیادہ ہمہ گیر ہمہ جہت انقلاب پوری انسانی تاریخ میں نہیں ہے اس کا اعلی انقلاب قرآن مجید تھا
جیسے کہ حالی نے کہا ہے کہ اتر کر حرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخے کیمیا ساتھ لایا صلی اللہ علیہ وسلم. جہاں تک پہلی بات کا تعلق ہے کہ تاریخ انسانی کا یہ عظیم ترین انقلاب تھا, وہ چونکہ میں کہہ رہا ہوں, میں مسلمان ہوں, حضور کا امتی ہوں, تو کہا جا سکتا ہے کہ ہمارا حسن عقیدت ہے, ہماری محبت کا مظہر ہے, ہم تو یہی کہیں گے, ہم تو یہی مدح کریں گے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی. لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ کے سامنے غیر مسلموں کی گواہی پیش کر دوں. چنانچہ 1920 میں, ذرا یاد کیجئے, لاہور میں ایم این رائے, اس زمانے کا ٹاپ کا کمیونسٹ, 1917 میں بولشویک ریولوشن جو ہے وہ رشیا میں آیا, اور اس کے بعد سے کمیونسٹ انٹرنیشنل جو ہے وہ گویا کہ کمیونزم کی عالمی تحریک, اس میں سر فہرست سب سے اوپر کی باڈی کمیونسٹ انٹرنیشنل, اور اس کا ایک اہم لیڈر تھا ایم این رائے. اس ایم این رائے نے لاہور میں آ کر ایک لیکچر دیا تھا, بنگالی تھا, اور آپ کے علم میں ہوگا کہ بنگالیوں کے اندر ایک انقلابی جذبہ بہت شروع سے تھا, انگریزوں کے خلاف بھی کارروائیاں جو ہیں وہ سب سے پہلے بنگالیوں نے شروع کی تھی, اور ان میں زیادہ تر ہندو تھے. بہرحال لاہور میں بریڈ لا ہال میں اس نے لیکچر دیا آ کر 1920 میں, ہسٹوریکل رول آف اسلام کے نام سے وہ کتاب آج بھی ہندوستان میں مل جاتی ہے, پاکستان میں نہیں. اب میں سمجھتا ہوں کہ شاید مجھے 7-8 سال ہو گئے جب آخری مرتبہ بھارت گیا تھا, اب تو ہندوستان کی حکومت مجھے ویزا نہیں دیتی. جب میں گیا تھا تو وہاں میں نے وہ کتاب دیکھی, حالانکہ لیکچر لاہور میں دیا گیا, ہسٹوریکل رول آف اسلام, اور اس میں اس نے صاف لکھا ہے کہ تاریخ انسانی کا عظیم ترین انقلاب وہ تھا جو محمد رسول اللہ, اب یہ الفاظ میرے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس کے نزدیک جو محمد نے برپا کیا. اور بڑی تفصیل سے اس نے لکھا کہ یہ کچھ لوگ اس کو بس ایک سلسلہ فتوحات شمار کر لیتے ہیں, جیسے کبھی سکندر اعظم فتح کرتا ہوا کہاں سے کہاں پہنچ گیا, کبھی اٹیلا ادھر سے نکلا ادھر پہنچ گیا, سکندر یورپ سے چلا اور دریائے بیاس تک آ گیا, اٹیلا سینٹرل ایشیا سے چلا اور ڈینیوب تک پہنچ گیا. کہنے لگا کہ اس طرح کے فاتحین تو بہت ہوئے ہیں, لیکن عربوں کی جو فتوحات ہیں وہ بنیادی طور پر مختلف ہیں, اس لیے کہ ان کے نتیجے میں دنیا میں ایک نئی تہذیب آئی, نیا تمدن آیا, نیا قانون آیا, نیا نظام زندگی آیا, روشنی آئی, علوم پھیلے. اس اعتبار سے وہ عام فتوحات نہیں ہے, بلکہ وہ ایک بہت بڑا تاریخی انقلاب تھا جو محمد نے برپا کیا تھا صلی اللہ علیہ وسلم. یہ تو 1920 کی بات ہے اور ہندوستان کی بات ہے. اس کے کچھ عرصے کے بعد ایچ جی ویلز جو برٹشر تھا, انگریز تھا, عام طور پر وہ سائنٹیفک فکشن کے لیے مشہور ہے, اس نے سائنسی کہانیاں لکھی تھی, لیکن تاریخ کی پر بھی اس کی دو کتابیں, تاریخ عالم پر اے شارٹ ہسٹری آف دی ورلڈ اور اے کنسائز ہسٹری آف دی ورلڈ. کنسائز ہسٹری آف دی ورلڈ میں اس نے حضور پر ذرا تفصیلی گفتگو کی ہے, تو اگرچہ ایک اعتبار سے تو حضور پر بڑے اس نے رقیق حملے کیے, بہت ہی گھٹیا تنقید کی, جیسے اس دور میں رشدی نے کی ہے, بہت سی شادیاں کی وغیرہ وغیرہ, میں ابھی نہیں چاہتا نقل کفر, کفر نہ باشد, لیکن اس لیے بتا دی یہ بات کہ آپ کو معلوم ہو جائے کہ وہ حضور کا معتقد نہیں ہے, ناقد ہے. لیکن جب خطبہ حجت الوداع پہ آتا ہے تو لکھتا ہے, وہ کوٹ کر کے, لا فضل لعربی علی عجمی ولا لعجمی علی عربی ولا لاحمر علی اسود ولا لاسود علی احمر الا بالتقوی, کسی عربی کو کسی اجمی پر کوئی فضیلت نہیں, کسی اجمی کو کسی عربی پر کوئی فضیلت نہیں, کسی گورے کو کسی کالے پر کوئی فضیلت نہیں, کسی کالے کو کسی گورے پر فضیلت نہیں سوائے تقوی کے. پھر لکھا ہے اس نے, آل دو دی سرمنس
of human equality, freedom and fraternity were said before also. We find these sermons in Jesus Christ also. But it must be accepted that for the first time a social system based on these principles was established by Muhammad in the history of mankind. اگرچہ انسانی اخوت و حریت و مساوات کے واعظ پہلے بھی بہت کہے گئے, حضرت مسیح نے بھی بہت واعظ فرمائے, حالانکہ عیسائی ہے, حضرت عیسیٰ کا تذکرہ کر رہا ہے, لیکن یہ ماننا پڑتا ہے کہ تاریخ انسانی میں پہلی مرتبہ ان اصولوں پر ایک معاشرتی نظام قائم کیا محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم. تو اصل میں جو عربی کا ایک مقولہ ہے, الفضل ما شہدت به الاعداء, اصل فضیلت تو ہوتی ہے اس کی جس کا اقرار دشمن کرے. ہم تو عقیدت مند ہیں, ہم تو تعریف کریں گے, اس نے یوسف دم عیسیٰ ید بیضا داری, بلکہ جیسے تعریف کا حق ہے تعریف کر ہی نہیں سکتے ہم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. غالب کا ایک مصرع ہے, کہاں ذات پاک مرتبہ دان محمد است, کہ محمد کے مرتبے سے صلی اللہ علیہ وسلم اصلا واقف صرف اللہ ہے, کوئی اور جان ہی نہیں سکتا. وہ اتنی بلندی ہے کہ آپ کا سر اونچا ہو جائے گا تو آپ اس کا آخری سرا دیکھ ہی نہیں سکتے, وہ تو اللہ ہی جانتا ہے. بہرحال یہ دشمن کی میں نے آپ کو دو گواہیاں دی, تیسری آخری کر کے پھر میں اگلے نقطے کی طرف چلوں گا. 15 برس قبل امریکہ میں کتاب لکھی گئی دی 100, ڈاکٹر مائیکل ہارٹ, پوری انسانی تاریخ سے 100 اشخاص کے نام اس نے چن لیے جو اس کے خیال میں تاریخ کے دھارے کو موڑنے والے تھے. پھر ان میں ایک درجہ بندی کی کہ ان میں سب سے زیادہ مؤثر کون ہوا, پھر کون, پھر کون. انگریزی میں اس کا ٹائٹل ہے دی 100, اے سلیکشن اینڈ گریڈیشن آف دی 100 موسٹ انفلوئنشل پرسنالٹیز ڈیورنگ ہسٹری. نمبر 1 پر لا رہا ہے محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم, اور صاف کہتا ہے کہ مجھ پہ اعتراض کیا جا سکتا ہے, میں عیسائی ہوں, کہا جا سکتا ہے کہ تم نے اتنی بڑی بات کہہ دی, محمد کو نمبر 1 پر لے آئے تو آخر اس کی دلیل کیا ہے. دلیل اس نے دی, دس از بیکاز ہی از دی اونلی پرسن سپریملی سکسیسفل ان بوتھ دی ریلیجیس اینڈ سیکولر فیلڈس. دنیا کی دوسری شخصیتیں یک رخی ہیں, کوئی بہت بڑا فاتح ہے تو اخلاق اور مذہب کے میدان میں کوئی مقام نہیں. اب سکندر کا کیا مقام ہے, اٹیلا کا کیا مقام ہے, چنگیز خان کا کیا مقام ہے, مائنس نمبر دینے پڑیں گے نا. اور کوئی اگر اخلاق میں مذہب میں اونچا ہے تو سیاست میں حکومت میں اس کی کوئی حیثیت نہیں. حضرت عیسیٰ آخر کیا ہے, کوئی حکومت تو قائم نہیں کر سکے. گوتم بدھ مذہب تو بہت بڑا قائم کر دیا لیکن کوئی فتوحات, کوئی حکومت, کوئی ریاست, کوئی شے نہیں. لیکن وہ کہتا ایک ہی شخصیت ہے پوری انسانی تاریخ کی جو ان دونوں میدانوں میں انتہائی کامیاب, کوئی اور ہے ہی نہیں. دی اونلی پرسن سپریملی سکسیسفل ان بوتھ دی ریلیجیس اینڈ سیکولر فیلڈس. میں نے یہ 3 گواہیاں دی ہیں اس لیے کہ یہ بات واضح ہو جائے کہ تاریخ انسانی کا عظیم ترین انقلاب حضور نے برپا کیا. کیسے کیا؟ ہم بھی آج کل بڑے لٹاپین رہتے ہیں, حالات یوں جا رہے ہیں, وہ جا رہے ہیں, بڑا شوق ہوتا ہے اسلامی انقلاب آ جانا چاہیے, کوئی الیکشن میں حصہ لے رہا ہے کہ شاید اگر دینی لوگ زیادہ چلے جائے تو وہاں جا کر کر دیں گے, کوئی کو کی فکر کرتا ہے. ابھی ہمارے کچھ کہا جاتا ہے مبینہ طور پر, اب میں تو نہیں کہہ سکتا کہ کس حد تک صداقت ہے کس حد تک نہیں ہے, لیکن یہ کہ کچھ دل میں درد پیدا ہوا ایک جرنیل کے, ایک بریگیڈیئر کے, لیکن نتیجہ کیا نکلا, پکڑے گئے. یا اس سے پہلے ضیاء الحق نے کیا تو کیا کر کے گیا, کچھ بھی نہیں. تو مختلف طریقوں سے ایک جذبہ تو ہے, خواہش بھی ہے, اور یہ بھی جان لیجئے یہاں بھی دشمنوں کی بات سمجھیے, اسلامک فنڈامنٹلزم کا اتنا جو شور اور غوغا مچا رکھا ہے دنیا میں ہمارے دشمنوں نے, تو کوئی نہ کوئی بات تو ہے نا. دی ملیٹنٹ اسلام آن دی مارچ, پورے پورے اتنے موٹے موٹے انہوں نے نیوز ویک کے اور ٹائم کے جو ہے اسپیشل ایشوز شائع کیے,
मुस्लिम फंडामेंटलिज्म बड़ा खतरा है दुनिया को। तो वाकया यह है कि जोश और जज्बे के एतबार से कोई कमी नहीं है। मिस्र में गमा इस्लामिया के लोग जिस तरीके से जाने दे रहे हैं, फांसियों पर झूल रहे हैं, गोलियों के सामने खड़े होते हैं, FIS के नौजवान जिस तरीके से अलजज़ायर के अंदर जाने दे रहे हैं, कितने लोगों ने आकर अफगानिस्तान में इस उम्मीद में कि यहाँ इस्लामी हुकूमत कायम हो जाएगी, कोई सऊदी अरब से चल कर आ गया है। अफगानों के लिए तो हम ये भी कह सकते हैं उन्होंने अपनी आज़ादी के तहफ्फुज़ की जंग लड़ी। अफगान जो है कभी ग़ुलाम नहीं रहा। जब आई थी मार्गरेट थैचर, उस वक्त वो वज़ीर आज़म थी इंग्लिस्तान की, तो उसने आकर तोरखम तक गई थी और वहाँ जाकर उसने तकरीर जो की थी उसका एक प्यारा जुमला था, वी लर्न अवर लेसन एंड द रशियंस विल ऑल्सो लर्न देयर लेसन। तीन मरतबा हमले किए हैं ब्रिटिशर्स ने अफगानिस्तान पर, वक्ती तौर पे थोड़ी सी कामयाबी हुई, उसके बाद फिर रिवोल्ट हुई, मामला साफ हो गया। उसके बाद उन्होंने समझ लिया इस कौम को गुलाम नहीं रखा जा सकता। लिहाजा जब रूसी आ गए तो उसने कहा रूसियों को भी सबक सीख, वो भी सीख लेंगे, हमने भी सबक सीख लिया था, वी लर्न अवर लेसन एंड द रशियंस विल ऑल्सो लर्न देयर लेसन। तो हम ये तो कह सकते हैं कि उन्होंने तो अपनी हुर्रियत और आज़ादी के लिए जाने दी, सऊदी नौजवान काय को आया, क्या उसके पास उसके घर में किसी चीज़ की कमी थी? पाकिस्तान के सैकड़ों नौजवान क्यों जाकर वहां पर शहीद हो गए? बांग्लादेश से, मलेशिया से, कहां कहां से, सूडान से, मिस्र से लोग आए। लेकिन ये कि इस जज्बे के बावजूद कामयाबी कहीं नहीं हो रही। किसी दर्जे में कोई कामयाबी हुई है तो सिर्फ एक मुल्क को, कि जो शिया अक्सरियत का है, अपने फिका के मुताबिक, अपने तसव्वुरात के मुताबिक कुछ तो कामयाबी हासिल की। यारान तेजगाम ने महमिल को जा लिया और हम तो जो हैं अभी हम महवे ना रहे जरा से कारवा रहे। इसमें असल गलती क्या हो रही है कि तरीक़ेकार सही नहीं। लिहाजा सबसे पहले समझना चाहिए कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह काम कैसे किया। उसमें जो बुनियादी शय है, अहम तरीन है, इसीलिए मैंने लफ्ज इस्तेमाल किया आलाए इनकलाब। कोई काम करना चाहते हैं तो आपको आलात चाहिए ना, ऑपरेशन करना है तो उसके आलात हैं, कोई और काम करना है उसके आलात हैं। आलाए इनकलाब मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान हकीम है। कुरान के जरिए से लोगों के नजरियात बदलना, सोच बदलना, ख्यालात बदलना, अकायद बदलना, अकदार बदलना, उनके अंदर एक इनकलाब, उनके अंदर अंदर का इनकलाब। इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिकौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअन्फुसिहिम। अल्लाह ताला कभी किसी कौम की हालत नहीं तब्दील करता जब तक कि वो अपने अंदर अपने नफूस की हालत तब्दील न करे। अंदर गंद भरा हुआ हो, अंदर दौलत की आरजू हो, अंदर जो है अपनी जिंदगी जो है वो इस्लामी हो ना, और इस्लाम का बोलबाला करने के लिए हम झंडा हाथ में उठा के और नारा लगा के जान भी दे दें, वो जान देने से भी कुछ हासिल नहीं। पहला काम है एक ऐसा ग्रोह तैयार करना, एक ऐसी जमात तैयार करना जिनका अपना अंदर साफ हो चुका हो, पाक हो चुका हो, जहन पाक हो गया हो, ख्यालात सही हो, ईमान रासिख हो चुका हो, और इन तमाम चीजों का आला और जरिया कुरान हकीम। यही वजह है कि हुजूर के मिशन का, अब आपको सीरत का मालूम ही है, पहला हुक्म आया, मैंने 5 आयतें आपको सुनाई हैं, क्या हुक्म आया? मोहम्मद पढ़ो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इकरा बिस्म रब्बिकल लज़ी खलक, खलकल इंसान मिन अलक, इकरा वरब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लमा बिल कलम अल्लमल इंसान मा लम यालम। क्या पढ़ो? कुरान। गोया के जिस कुरान की वही का आज आगाज किया जा रहा है, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको पढ़ो। इस वही में ना नमाज का हुक्म है, ना रोजे का हुक्म है, ना इनकलाब का हुक्म है, ना तबलीग का हुक्म है, किसी शय का हुक्म नहीं। 2 मरतबा इकरा है। दूसरी वही सूरह नून की इब्तदाई आयत, नून वल कलम वमा यस्तुरून मा अंता बिनिअमति रब्बिका बिमजनून,
तीसरी वही या अय्युहल मुज़म्मिल क़ुम अल-लैल इल्ला क़लीला निस्फ़हु अव इन्क़ुस मिन्हु क़लीला औ ज़िद अलैहि वरत्तिलिल क़ुरआना तरतीला। कुरान पढ़ते रहो पढ़ते रहो पढ़ते रहो, दो तिहाई रात खड़े रहो, आधी रात खड़े रहो, कम से कम एक तिहाई रात खड़े रहो और क्या करो, कुरान पढ़ते रहो। और कुरान कितना नाजिल हुआ था, अभी ये 30 पारे आ गए थे क्या हुजूर के पास? क्या मतलब है रिपीट एंड रिपीट एंड रिपीट, जिसको हम कहेंगे हैमर करो, इसे उतारो अपने अंदर। इससे आपको अंदाजा होगा कि जो काम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेना मतलूब था, आपको मालूम है ना, पहले बैटरी चार्ज की जाती है फिर उससे काम लिया जाएगा ना। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी बैटरी जो चार्ज की गई है वो कुरान के जरिए से की गई। सूरह शूरा में फरमाया गया मा कुंता तदरी मल किताब वलल ईमान वलाकिन जअलनाहु नूरन नहदी बिही मन नशाउ मिन इबादिना। नबी आपको तो कुछ पता नहीं था ईमान किसे कहते हैं और किताब किसको कहते हैं, आप उम्मी थे, उम्मी कौम में पैदा हुए। हमने इस कुरान को नूर बनाकर नाजिल किया है जिसके जरिए हम हिदायत देते हैं जिसे चाहते हैं। तो वो बैटरी चार्ज हुई है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुरान के जरिए से। और उसके बाद चार जगह कुरान मजीद में आया कि हुजूर का बुनियादी तरीक़ेकार क्या है, लोगों को खींचने का रास्ता तरीका क्या है, जो आ जाए करीब आ जाए, जैसे मैग्नेट होता है ना मिकनातीस। हमने पांचवी जमात में पहला साइंस का तजर्बा किया, कुछ लोह चून, लोहे का बुरादा, लकड़ी का बुरादा मिक्सचर था, इसे अलहदा करो कैसे करोगे, अब एक एक दाना निकालना कितना मुश्किल है। मिकनातीस पकड़ा, उसको फिराया, लोहा उसके साथ चिपक गया और बुरा ना रह गया, अलहदा हो गया। ये पहला तजर्बा था पांचवी जमात में साइंस का। कुरान मजीद वो मैग्नेट है कि जो माशरे में से सलीमुल फितरत लोगों को खींच लेता है, जिनकी तबीयतें जो सलामती पर हैं, जिनके अंदर को खैर का जज्बा है, को मादा है, उनको खींचने के लिए मिकनातीस कुरान। लिहाजा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पहला फ़ेल क्या है, यतलू अलैहिम आयाते। और ये आयात कुरानिया वो है कि जिससे इंसान का बातिन पाक होता है, ख्यालात नजरियात अफकार अकदार। लिहाजा व युज़क्कीहिम, पाक करता है उनको, फिर उनको और तालीम देता है, व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिक्मा, किताब और हिकमत की तालीम देता है। ये तरीक़े मोहम्मदी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनकलाब मोहम्मदी का पहला कदम। इसलिए कि इनकलाब आएगा तो पहले इंसान होने चाहिए ना जो इनकलाब बरपा करे, और हर इनकलाब के लिए हर किस्म के इंसान मुनासिब नहीं है। इस्लामी इनकलाब लाना है तो इस्लामी सीरत व किरदार वाले लोग चाहिए, कम्युनिस्ट इनकलाब लाना है तो जैसे उनके अपने नजरियात हैं उसके मुताबिक लोग चाहिए। तो जब इस्लामी इनकलाब बरपा करना है तो उनके जहनों को, उनके फिक्र को, उनकी सोच को, उनके अखलाक को, उनके किरदार को इस्लाम के रंग में ढालना है, सिबगतल्लाह व मन अहसनु मिनल्लाह सिबगा, अल्लाह के रंग में रंगना है। वो रंगने वाली शय कुरान है। लिहाजा आपने देखा चार जगह ये अल्फाज आए हैं कुरान मजीद में। हज़रत इब्राहिम हज़रत इस्माइल जब दुआ कर रहे थे, जब खाने काबा की दीवारें उठा रहे थे, रब्बना वबअथ फीहिम रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिका वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमत वयुज़क्कीहिम, 15वें रुकू में सूरह बकरा की आयत आ गई, 18वें के आखिर में आ गई कि देखो लोगों, तुम्हारे जद्दे अमजद ने, इब्राहिम ने और उनके बेटे इस्माइल ने, वो भी तुम्हारे जद्दे अमजद ही हैं, जो दुआ की थी हमने उसी दुआ को कबूल करके भेज दिया है अपना एक रसूल तुम में, कमार सल्ला फीकुम रसूलम मिनकुम यतलू अलैकुम आयातेना व युज़क्कीकुम व युअल्लिमुकुमुल किताब वल हिकमा। अगली सूरत सूरह आले इमरान फिर फरमाया, लकद मन्नल्लाहु अलल मोमिनीन इज़बअथ फीहिम रसूलम मिन अन्फुसिहिम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा।
फिर जाकर आगे 28वें पारे में सूरह जुमा में फिर फरमा दिया, हुवल्लज़ी बअसा फिल उम्मीयीन रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा व इन कानू मिन क़ब्लु लफ़ी ज़लालिम मुबीन। गोया के वो जो इंसानी कुव्वत थी, ह्यूमन फोर्स, ह्यूमन पोटेंशियल, मैन पावर जो इनकलाब के लिए दरकार थी, वो मोहम्मद रसूलुल्लाह ने उसे खींचा भी कुरान से, सींचा भी कुरान से, आबयारी भी कुरान से की, कुरान ही से उनकी तरबियत की, कुरान ही से उनका तस्किया किया, एक जमात ऐसी तैयार कर दी सरफरोशों की जिनकी जिंदगी में कोई तजाद नहीं था, जो कहते थे वो करते थे। और यही आज सबसे बड़ा मुश्किल मरहला है हमारे लिए, हमसे नाते ऊंची सी ऊंची पढ़वा लो लेकिन सुन्नत रसूल की पैरवी हम नहीं कर सकते। कुरान सोने के तार से लिखवा लो, 40 मन सोना लगा देंगे, कुरान पे अमल नहीं कर सकते। मस्जिद को बचाने के लिए जाने दे देंगे, नमाज नहीं पढ़ सकते। ये है असल रोग जिसकी वजह से सारी मेहनतें, सारी कोशिशें रायगां जा रही। तो वो पहले जो इंसानी कुव्वत फराहम करनी है, असल जो है सबसे बड़ा मरहला वो है, उसके लिए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पूरा अमल कुरान के गिर्द घूम रहा है। दावत कुरान के जरिए, इंजार कुरान के जरिए, तबशीर कुरान के जरिए, तज़कीर कुरान के जरिए, वज़क्किर बिल कुरान मन यखाफ़ु वईद, फ़इन्नमा यस्सरनाहु लिलिसानिका लितुबश्शिरा बिहिल मुत्तकीन व तुन्ज़िरा बिही क़ौमन लुद्दा। तबशीर करो तो कुरान से, इंजार करो तो कुरान से, तस्कीर करो तो कुरान से, अंधेरों से निकालो रोशनी की तरफ तो कुरान से। सूरह हदीद की आयत मैंने शुरू में पढ़ी थी, हुवल्लज़ी युनज़्ज़िलु अला अब्दिही आयातिन बय्यिनातिन लियुख़रिजकुम मिनज़ ज़ुलुमाति इलन नूर व इन्नल्लाहा बिकुम लरऊफ़ुर रहीम। अल्लाह तो तुम पर बहुत मेहरबान है, बहुत बहुत ही शफीक है, वो अपने बंदे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अपनी आयात बय्यिनात नाज़िल कर रहा है ताकि वो इनके ज़रिए से, इन आयात बय्यिनात के ज़रिए तुम्हें अंधेरों से निकाल कर रोशनी में ले आए, कुफ्र के अंधेरे से निकालें, शिर्क के अंधेरे से निकालें, इल्हाद के अंधेरे से निकालें, मादा परस्ती के अंधेरों से निकालें, दुनिया परस्ती के, शहवात परस्ती के, दौलत परस्ती के इन तमाम अंधियारों से निकाल कर और नूरे ईमान में लाने वाली शह कुरान। हमने कुरान मजीद को सिर्फ एक हुसूल सवाब का एक आला बना लिया, पढ़कर सवाब हासिल करो, बगैर समझे पढ़ो सवाब ले लो, या फौत शुदगान को इशारे सवाब करने के लिए कुरान पढ़ो और बख्श दो, अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला बाया तश्तरा कारे जुनी नीस के यासी ने वो आसा बमीरी। तीसरा काम और भी है, किसी की जान ना निकल रही हो तो उस यासीन पढ़ के सुना दो, आसानी से जान निकल जाएगी। ये कुरान का मसला है। बहरहाल मैं चूंकि वक्त बहुत ही कम है, तो चूंकि ये अल हुदा लाइब्रेरी आपके शहर में शुरू हो रही है, अब्दुल वाहिद आसिम साहब ने बड़ी हिम्मत की है, बड़ी कोशिश की है यहाँ पर उस पैगाम को लाने के लिए। वो पैगाम इतना इनकलाबी था कि कुफर के मराकिज में हलचल हो गई थी जब 15 महीने वो अल हुदा चला है टीवी पर। तो अल अमान और अल हफीज, अगर ये पैगाम चलता रहा तो फिर हमारे नज़रियात की खैर नहीं, हमारे ख्यालात, हमारे इबाहियत पसंदाना नज़रियात, हमारे मुलहिदाना ख्यालात, ये तो ख़त्म हो जाएंगे, तूफान उठा दिया गया, इसलिए वो बंद। लेकिन बहरहाल एक रास्ता बंद होता है, दूसरा अल्लाह रास्ता खोल देता है। एक बंदा मोमिन का काम यह है कि जो मौका मिले उससे भरपूर फायदा उठाए दीन के लिए, जो खिदमत कर सकता हो करे। वो मौका मिला, हमने उससे फायदा उठाया, वो खत्म हो गया। ऑडियो है, वीडियो है, कुरान मजीद की दावत है, किताबें छप रही हैं, रिसाले छप रहे हैं, फिर ये कि कुरान एकेडमीज कायम हो चुकी हैं कराची में, लाहौर में, मुल्तान में, अब फैसलाबाद में ताबीर शुरू होगी इंशाल्लाह जल्द।
इनमें के जदीद तालीम याफ्ता नौजवानों को हम तरबियत देते हैं कि वो कुरान समझें। अमेरिका तक से चलकर लोग आए हैं और इस वक्त भी 6 अफराद मौजूद हैं लाहौर में। हमारा इस एक साल का जो है दावत रुजूल कुरान कोर्स जो है उसकी तकसीम असनाद की तकरीब होगी 18 जुलाई को या 19 जुलाई को। उसमें आप देखेंगे अगर आप वहाँ आए कि वहाँ तो अमेरिका से आए हुए, एक साल लगाया है, अपने कारोबार छोड़कर आए, जॉब छोड़कर आए। ये तो इसलिए कि चूंकि बहुत दूर की बात है, वरना पाकिस्तान से हमारे बहुत से लोग आते हैं, एक साल रहते हैं, अरबी सीखते हैं, कुरान मजीद का फिक्र और फलसफा उन्हें समझा दिया जाता है, ताकि वो भी खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान वअल्लमा। मैंने हदीस आपको सुनाई थी, हुजूर ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम में बेहतरीन लोग वो हैं जो कुरान सीखें और सिखाएं, समझें और समझाएं, पढ़ें और पढ़ाएं। किसी ने नाजरा सीखा है वो नाजरा आगे शुरू कर दे, किसी ने हिफ्स किया वो हिफ्स कराना शुरू कर दे। अरबी सीख लिए तो क्या कहने हैं, अरबी दूसरों को सिखाइए ताकि वो अपनी आंखें खोलकर खुद अपनी आंखों से कुरान पढ़ सके। और फिर ये कि तालीम याफ्ता लोग हों, इंजीनियर्स हों, डॉक्टर्स हों। आखिर मेरे दर्स में कोई सुरखाब के पर नहीं लगे हुए थे, मैं कोई आसमान के सितारे तोड़ के नहीं लाता था कि मेरे दर्स में 500-500, 700-700 आदमी लाहौर में जमा हो जाए। और बहुत बड़े बड़े उलमा ने भी कोशिश की है कि ऐसा हल्का हो जाए, लोग नहीं आते। उसकी क्या वजह है? हमारे उलमा जो है वो इल्म के तरबेला डैम है, इतना इल्म है, लेकिन उनका इल्म लोगों तक नहीं पहुंचता, इसलिए कि वो कई 100 साल पुरानी इस्तलाहात में बात करते हैं। आला आदमी उन इस्तलाहात से वाकिफ नहीं, कम्युनिकेशन चैनल ब्लॉक हो गया। अब तरबेला डैम हो या मंगला डैम हो, पानी तो खड़ा है, उस पानी का फायदा क्या है जब तक कि वो दरिया में छोड़ा जाए, दरिया से बैराज में आएगा, बैराज से नहरों में जाएगा, नहरों से राजपाओ में जाएगा, अब जमीन पे पहुंचेगा तो पानी का फायदा होगा। अगर इबलाग ही नहीं हो रहा, जमीन तक नहीं पहुंच रहा, तो खड़ा हुआ है पानी, उसका तो कोई हासिल नहीं। उलमा का जो उनका तालीम का निज़ाम वही पुराना चला आ रहा है, जदीद नज़रियात से वाकिफ़ नहीं, जदीद साइंस से वाकिफ़ नहीं, जदीद इस्तलाहात से वाकिफ़ नहीं, तालीम याफ्ता लोगों के जहन का सुगरा कुबरा नहीं जानते, तो वो कम्युनिकेशन नहीं होता। वरना मैं, मेरी कोई हैसियत ही नहीं है, उलमाए किराम का जो इल्म है वो बहुत ज़्यादा है, लेकिन वो इल्म उस फ्रीक्वेंसी पर नहीं है। आपको मालूम है रेडियो का जब तक आप घुमाते रहते हैं फ्रीक्वेंसी टैली करे तो वो कैच कर लेता है, वरना वही रेडियो है आला से आला हो, अगर फ्रीक्वेंसी पर नहीं आया है तो वो कुछ भी कैच नहीं करेगा, तो फ्रीक्वेंसी डिफरेंट हो गई। इसलिए कि मैंने चूँकि जदीद तालीम हासिल की है, MBBS किया है, मैं इनके सुगरा कुबरा को जानता हूँ, मैं इनमें से हूँ, लिहाजा मेरी बात समझ में आ जाती है। और मैंने इस वक्त अल्लाह के फजल व करम से सैकड़ों ऐसे नौजवान तैयार कर दिए हैं, MBBS हैं, BDS हैं, BSc इंजीनियरिंग हैं, MSc इंजीनियरिंग हैं, और खासे मुअम्मर किस्म के सीनियर लोग डॉक्टर, जिन्हें अब याद आया कि भाई ये तो बात ठीक कह रहा है ये शख्स, हमने डॉक्टरी पढ़ ली, इंजीनियरिंग पढ़ ली, दीन का अलिफ का नाम बे नहीं आता हमें, अब इसको ताही की किसी तरीके से तलाफी भी होनी चाहिए कि नहीं। डॉक्टर आमिर अजीज़ खां का नाम आपने सुना होगा, इस वक्त वो टॉप का आर्थोपीडिक सर्जन है लाहौर का, किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज के अंदर जब पहुँच गया है, जो कि डॉक्टरों के लिए गोया के पंजाब में वो मेराज होती है कि अब ये किंग एडवर्ड में पहुंच गए। वहाँ पहुँचते एक साल की छुट्टी ली है, इस साल हमारे मुंतखब को जो हमारा कोर्स है एक साल है उसके अंदर वो भी शरीक। जिसके दिल में जज्बा जाग जाएगा वो कुर्बानी देगा, और कुर्बानी देगा तो अब वो सर्जन जो है जब वो दर्स देगा तो उसकी जो तासीर होगी वो आलिम दीन के दर्स की तासीर नहीं है। तो गोया कि हमें एक ऐसी जमात पैदा करनी है जो उलमा से ले और इनको दे, दरमियान में इंटरमीडियरी कैटलिस्ट जिनको कहते हैं वो एक नए पैदा करने पड़ेंगे, जो मैंने पैदा किए अल्हम्दुलिल्लाह सैकड़ों की तादाद। तो ये काम जो आपके शहर में शुरू हो रहा है ये भी इसी का आगाज है। ये शहर आपका बहुत अहम है, बड़े इनकलाबी मिजाज के लोग यहाँ पर रहे हैं, किसान तहरीक का मरकज रहा है, कभी भाषानी साहब ने यहाँ नारा लगाया था, ये सारे जो है इस एतबार से इस शहर में, जाहिर बात है कि जो भी आम सियासी शऊर है पाकिस्तान की, जो उसकी जो सतह है आम जगहों पर पंजाब में, उसमें एक नुमाया मकाम इसको हासिल है।
पंजाब में आवाम की सियासी सतह बहुत पस्त है, इसके मुकाबले में NWFP में आवाम के सियासी शऊर की सतह बहुत बुलंद है। वहां खुदाई खिदमतगारों की तहरीक रही है, वहां उन्होंने वैसे भी माशरती तौर पर उनका माशरा बहुत बेहतर है पंजाब के माशरे से, यहां पे जमींदार चौधरी के बराबर उसका मुसल्ली बैठ नहीं सकता, और वहां पठानों के अंदर एक ही सा लिबास पहना होगा, खान के साथ ही बैठ जाएगा काश्तकार, और उसके अंदर कहीं कोई रुकावट महसूस नहीं करेगा, जैसे कि हमने अरब में देखा है। वजीर है और उसका सवाक जो उसका ड्राइवर है, लंच आवर में दोनों एक मेज पर बैठ के खाना खाएंगे, जब ड्यूटी पर है तो सवाक सवाक है, बवाब बवाब है, दरबान दरबान है, और वजीर वजीर है, जब खाना खाने के बैठेंगे तो वो सब इंसानों के एतबार से मसावी है। पंजाब में तो बड़ी ऊंच नीच है, चौधरी चौधरी के करीब मुसल्ली फटक सकता कहीं, इस एतबार से पंजाब में बहसियत मजमुई सियासी शऊर की सतह बहुत पस्त है। सिंध में भी बहुत ऊंची है, उसकी वजह यह है कि सिंध को चूंकि ये बहुत खतरा महसूस हुआ कि हमारी तहजीब जबान कल्चर जो है उसको वो तो बिल्कुल ख़त्म ना हो जाए, तो उनके अंदर एक रिएक्शन पैदा हुआ। पंजाब में मैं समझता हूँ कि टोबा टेक सिंह का इस एतबार से नुमाया मकाम है कि अगरचे कोई मरकजी शहर नहीं है, कोई लाहौर की तरह का शहर तो नहीं है, लेकिन यहाँ का सियासी शऊर जो है, इज्तिमाई शऊर, आम जो सतह उससे बुलंद है। अब इस सतह में इस धारे को लाकर शामिल करने के लिए कि कुरान का शऊर, कुरान का फलसफा, कुरान का फिक्र, कुरान का पैगाम, कुरान की हिकमत, इसका भी यहाँ एक सरचश्मा जारी हुआ, और ये अब आपके पास लाइब्रेरी की शक्ल में है, हमारी किताबें यहाँ रहेंगी, हमारे ऑडियो कैसेट्स होंगे, वीडियो कैसेट्स होंगे, मुस्तार ले सकते हैं, लाइब्रेरी के मेंबर बन सकेंगे, ले जाइए पढ़िए वापस कर दीजिए, कोई फीस नहीं है, ज़्यादा ज़्यादा शायद कोई डिपॉजिट यहाँ पर रखें। इसी तरीके से यहाँ पर सेल का बंदोबस्त भी होगा, ऑडियो कैसेट खरीदिए, वीडियो कैसेट खरीदिए, क्योंकि ज़माने ने जो तरक्की की है, ऑडियो विजुअल एड्स जो फराहम हो गए हैं तालीम के, उससे अगर बुराई फैलती है तो हमें, अब ये लाउड स्पीकर हम इस्तेमाल कर रहे हैं, अगर इसके ज़रिए से गाने नशर हो सकते हैं तो आज मेरी तकरीर भी तो आप सब सुन रहे हैं ना, वरना कैसे सुनते सबके सब लोग, कुछ उस कमरे में बैठे हैं, कुछ वहाँ बैठे हैं, फिर ये कि उधर जो बैठे हैं उनको अगर टीवी सामने नज़र ना आ रहा हो तो वो क्या सुनेंगे, कैसे सुनेंगे, वो आई टू आई कॉन्टेक्ट तो नहीं होता। तो इस हवाले से जो भी वसाइल व ज़राए होते हैं उनको इस्तेमाल करना, ये सुन्नत नबवी है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोहे सफ़ा पर खड़े होकर वही नारा लगाया था जो अरब जाहिलियत में लगाया जाता था, वा सबाहा। अरबों में सबसे ज्यादा अहम खबर क्या होती थी कि फलां कबीला तुम पर शबखून मारने वाला है। किसी शख्स को अगर ये इतला मिल गई, अब कैसे पूरे कबीले को बताए, ना टेलीफोन है ना लाउड स्पीकर है, घर घर जाए क्या करे, कैसे करे। लिहाजा उनका उसूल क्या था, कोई शख्स नजीर उरियां कपड़े उतार के मादरजात ब्रहना होकर किसी ऊंची जगह पर खड़ा हो जाता था और वहां से जबान से तो नारा लगाता था, वा सबाहा, हाय वो सुबह जो आने वाली है, गारत गरी वाली सुबह आने वाली है। अब ये आवाज भी एक आदमी की कहां तक जाएगी, लेकिन दूर से भी आदमी देख लेता था एक नंगा आदमी खड़ा है ऊपर, कोई ना कोई खतरे की बात है, दौड़ो। अब हुजूर ने क्या किया, उसमें से जो हराम का पहलू था वो निकाल दिया, नंगे होने का कोई इम्कान नहीं मोहम्मद रसूलुल्लाह के लिए, लेकिन कोहे सफा पर चढ़े खड़े हुए नारा वही लगाया, वा सबाहा। अब लोग दौड़े, क्योंकि उनके तो यूं समझिए कि कंडीशन रिफ्लेक्स बन चुकी थी कि ये नारा आए तो दौड़ो, कोई बड़ा खतरा है। गए तो वहां पर जब हुजूर ने अपनी दावत रखी तो सगा चचा कहने लगा, अबू लहब अलैह मा अलैह, तब्बन लका लिहाजा जमाअतना, तुम्हारे लिए तबाही बर्बादी हो, तुमने हमें इस काम के लिए जमा किया, हम तो अपने बड़े अहम कामों में लगे हुए थे, समझे थे वाकई बड़ी खबर है। तो बहरहाल उसका ये इफ्तिताह हो रहा है ताकि आप इस काम को ज्यादा से ज्यादा इससे फायदा उठाएं और फायदा पहुंचाने का जरिया बनाएं। अब मैं थोड़ा सा वक्त आपका ले लूंगा, चूंकि अभी एक नौजवान कह रहे थे कि हमारा एक ग्रुप है नौजवानों का, जोश बहुत है, जज्बा बहुत है, काम करना चाहते हैं, लेकिन वो चाहते हैं कुछ जल्दी से इनकलाब बरपा करने का काम हो, जाने दे दें हम, इनकलाब आ जाए। तो ऐसे चूंकि ये सिर्फ उन्हीं की बात नहीं, बहुत से लोगों की बात है, और ये आम इंसानी कमजोरी है, जोश में आकर जान देना आसान,
होश में मुसलसल काम करना मुश्किल, पाबंदी के साथ काम करना मुश्किल, नज़म में डिसिप्लिन में कसकर काम करना मुश्किल, जोश में खत्म नबूवत की तहरीक में सन 53 में हमने अपनी आंखों से देखा, मैं मेडिकल कॉलेज का स्टूडेंट था, ये जो बांसा वाला बाजार आता है शालमी गेट से, हमने देखा पुलिस वाले भागे आ रहे हैं, दौड़ रहे हैं, तो पता नहीं क्या हुआ, पीछे से जुलूस आ रहा था खत्म नबूवत का। यहाँ पर जो सड़क अब उतरती है नीचे, वो तो अब आ गई अस्पताल के अंदर ही, उन्होंने कॉर्नर के ऊपर आकर पोजिशन ली और एक बाढ़ मारी, चंद नौजवान गिरे। उसके बाद अपनी आंखों से हमने देखा कुछ नौजवान आगे आए, गरीबान खोले, मारो गोली, फिर बाढ़ आई और कहीं गिरे। और ये कौन थे? गामे माजे थे, उलमा नहीं थे, नमाज पढ़ने का कोई सरोकार उनसे उनका नहीं था, लेकिन चूंकि जोश, खत्म नबूवत पर तकरीरें सुनी उलमा की, नामूस रिसालत पर कुर्बान होने के लिए जज्बा पैदा हो गया, उन्होंने जान दे दी। और उसमें मालूम हुआ बाद में ऑपरेशन थिएटर में कि पहली मर्तबा जो गिरे हैं उनमें एक शख्स था जिसका दूसरी मर्तबा सगा भाई दूसरा भी, दोनों गए उसमें। तो भड़क उठना आसान है, जोश में आके जान देना आसान है, होश के साथ सोच समझ कर पाबंदी के साथ दवाम के साथ तसलसल के साथ डिसिप्लिन के साथ काम करना मुश्किल है। लेकिन कहावत भी है पुरानी, सहज पक्के सो मीठा हो, सहज पक्के सो मीठा हो, एकदम आग बड़ी तेज आप कर दीजिए गोश्त जल जाएगा, वो तो आंच देनी होगी उसको, उसको एक खास तरीके से आप जो है हरारत पहुंचाएंगे तो पकेगा। तो यूं समझ लीजिए कि पहला मरहला है मर्दाने कार की तैयारी, वो तो कुल का कुल कुरान के जरिए से होगा, यतलु अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा। अगला मरहला ये है जितने लोग शामिल हों इसी दावत में लग जाएं, कुरान की दावत को आगे फैलाओ आगे फैलाओ, चिराग से चिराग रोशन हो, एक से दूसरे तक बात जाए, और एक नज्म के खुगर हो जाएं, एक अमीर से बैत करें सब मुताअत की, शरीयत के दायरे के अंदर अंदर जो हुक्म दोगे मानेंगे, तुम हुक्म दोगे आगे बढ़ेंगे, हुक्म दोगे रुक जाएंगे। वरना क्या होता है, अभी मालाकंड में सैकड़ों मुसलमान खत्म हो गया, पूरे पूरे गांव बाद में जो है कॉन्स्टेबुलरी ने खत्म कर दिए और वो जो बुलडोज कर दिए पूरे पूरे गांव। अब वहां के लीडर थे मौलाना सूफी मोहम्मद, बहुत नेक आदमी, कोई शक नहीं, मैं दो मरतबा उनसे मिला हूं, लेकिन ना जमात तैयार की ना नज्म का खूगर बनाया, तहरीक शुरू कर दी, वो कहते हैं मैंने तो हुक्म दिया ही नहीं गोली चलाने का, इन्होंने शुरू कर दी गोलियां चलाने। उसके बाद वो हाथ जोड़ते फिरे कि खुदा के लिए बंद करो और इन मोर्चों से उतर आओ, जैसे बलोचिस्तान में कभी बलोच चढ़ गए थे पहाड़ों के ऊपर, ऐसे ही वहां पर पठान चढ़ गए पहाड़ों के ऊपर, असला उनके पास होता है। अब हर जगह उस मोर्चे तक जाना उस बूढ़े आदमी के लिए नामुमकिन, लिहाजा एक हेलीकॉप्टर हुकूमत से लिया, वो हेलीकॉप्टर लेकर उन्हें घूम रहा है, एक एक जगह जाकर हाथ जोड़ रहे बाहर निकल आओ छोड़ दो, और उन्होंने कहा मौलवी मालूम होता बिक गया है। क्या नतीजा निकला? जोश में लोगों ने जाने दे दी, खैर कोई बरामद नहीं, जोश में निजाम मुस्तवा तहरीक में जाने दे दी, क्या खैर बरामद हुआ? तो ये तो पहले एक ऐसी जमात तैयार की जाए जो मेरे अंदाजे में पाकिस्तान के हवाले से, अगर पाकिस्तान छोटा सा जजीरा होता, इसकी 10,000 की आबादी होती, 100 आदमी इनकलाब ला सकता था, लेकिन पाकिस्तान एक मुल्क है जिसकी 12-13 करोड़ आबादी है, यहां 200-400 आदमियों से तो इनकलाब नहीं आ सकता, कम से कम 1,00,000 आदमी ऐसा तैयार हो जाए जो नंबर एक अपनी जात पर अपने घर में इस्लाम नाफिज कर चुका, वरना घर में बैठे इस्लाम का नाम लेता है तो मुनाफिक है, अपनी जात पर इस्लाम नाफिज नहीं कर सकते, अपने घर में इस्लाम नाफिज नहीं कर सकते, अपनी माश और माशरत को इस्लाम के मुताबिक नहीं बना सकते और चले हैं इस्लाम कायम करने, उनसे बड़ा अहमक कोई नहीं। पहले अपनी जात पर अपने घर में इस्लाम नाफिज करो, मिलजुल कर एक अमीर से बैत करके उसके हुक्म के पाबंद हो जाओ, वो कहे तो आगे बढ़ो, जैसे वो बहुत से हजरात यहाँ तालीम याफ्ता हैं, चार्ज ऑफ द लाइट ब्रिगेड एक नज़म पढ़ी होगी मैंने मैट्रिक के जमाने में पढ़ी थी, फौज का डिसिप्लिन फिर ये होता है कि जब कमांड आ गई ऑर्डर आ गया अटैक,
तो अब ये नहीं देखना कितना खतरा है, क्या खौफ है, जान तो नहीं चली जाए, नहीं, बिल्कुल नहीं। क्योंकि उस नज़म का उसूल ये है कि लाइट ब्रिगेड 600 आदमियों पर मुश्तमिल एक रिसाला था, वो आजकल तो टैंकों का होता, उस पर घोड़े का था। हुक्म दे दिया गया, चार्ज द लाइट ब्रिगेड, लाइट ब्रिगेड हमला करे। अब उन्हें मालूम था कैनन्स टू राइट ऑफ देम, कैनन्स टू लेफ्ट ऑफ देम, कैनन्स इन फ्रंट ऑफ देम, तोपें दाहिनी तरफ भी लगी हुई हैं, बाईं तरफ भी लगी हुई हैं, सामने भी लगी हुई हैं, जो हमला करेंगे उनकी धज्जियां नहीं हो जाएंगी। समवन हैज ब्लंडर्ड, सब ने ये सोचा कि किसी ने बड़ी गलती की है, ये हमले का ये वक्त और ये हमले का ये हुक्म जो है सही नहीं है। लेकिन देयर इज नॉट टू रीजन व्हाई, देयर इज बट टू डू एंड डाई, इनटू द वैली ऑफ डेथ रोड द 600। उनका काम यह नहीं था कि हुक्म के बारे में पूछें कि साहब ये हुक्म अच्छा है कि बुरा है। उन्हें हुक्म मिला, कमांड मिला, हमला किया, 600 के 600 आदमी उस मौत की वादी में उतर गए। ये भी हो, लेकिन ये भी हो कि जहां कह दिया जाए रुक जाओ, रुक जाए। 1400 सहाबा का खून खौल रहा था जब हुजूर सुलह हुदैबिया कर रहे थे। क्यों कर रहे हैं हम तब कर सुलह? लेकिन किसी एक ने भी मजाल है जो हुजूर की खिलाफ वर्जी की? खून इतना खौल रहा था हजरत उमर से तो बर्दाश्त भी नहीं हुआ, सारी उम्र बाद में पछताते रहे, आना कि कोई ऐसी गुस्ताखी नहीं थी, लेकिन एहसास की शिद्दत होती है इस तरह की बात कर लेना, भी पछताते रहे सारी उम्र। गए हुजूर, क्या क्या हम हक पर नहीं है? हाँ हम हक पर हैं। क्या आप अल्लाह के रसूल नहीं है? बिल्कुल मैं अल्लाह का रसूल हूँ, फिर हम दबकर क्यों सुलह कर रहे हैं? हुजूर ने मुस्कुरा के फरमाया, मैं वही कर रहा हूं जिसका मुझे हुक्म अल्लाह की तरफ से, बस बात खत्म, उसके बाद जबान बंद। लेकिन ये मामला जो है, क्योंकि अहले तशय्यो ने बहुत इसको उभार दिया है कि हजरत उमर बड़े गुस्ताख थे, यही गुस्ताखी, अगर इसका नाम गुस्ताखी, हजरत अली ने भी की है, उसी मौके पर की है रजी अल्लाह तआला अन्हु, जब सुहैल बिन आमर ने यह कहा जो आया था वहां से कुरैश मक्का, जो कुफार का जो नुमाइंदा था, जब सुलह नामा लिखा जा रहा है तो लिखा गया ये सुलह है मोहम्मद रसूलुल्लाह और कुरैश मक्का के माबैन। उन्होंने कहा स्टॉप, इस सुलह नामे पर आपके भी दस्तखत होंगे, हमारे भी होंगे, गोया कि हमने आपको अल्लाह का रसूल मान लिया। अगर अल्लाह का रसूल मान ले तो झगड़ा काहे का, फिर काहे की सुलह की जरूरत है? फिर तो मामला ही खत्म हो गया, यहाँ रसूलुल्लाह का लफ्ज नहीं आएगा, यहाँ आएगा ये मुआहिदा है मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह और कुरैश के माबैन। हुजूर मुस्कराए, तुम मानो ना मानो मैं अल्लाह का रसूल हूँ, लेकिन कातिब कौन थे उस वक्त? हजरत अली। ए अली मिटा दो वो लफ्ज़, रसूलुल्लाह का लफ्ज़ मिटा दो। हुजूर मैं अपने हाथ से नहीं मिटा सकता, हुक्मदूली हो गई कि नहीं? लेकिन क्या हमीयत है दीनी की वजह से? हुजूर ने बोला मुझे बताओ कहाँ है, और आपने वो लफ्ज़ मिटा दिया। अब लिखा गया मोहम्मद इबन अब्दुल्लाह और कुरैश के माबैन ये मुआहिदा। लेकिन मैं जो बात बताना चाह रहा था कि सदमा इतना था मुसलमानों को कि जब सुलह हो गई, अब हुजूर ने कहा उठो यहीं एहराम खोल दो, कुर्बानियां यहीं दे दो, एक नहीं उठा। दूसरी मर्तबा कहा फिर कोई नहीं उठा, तीसरी मर्तबा कहा फिर कोई नहीं उठा। दिल गिरफ्तार होकर अपने खेमे में गए हजरत उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा उम्मुल मोमिनीन, वो उस सफर में साथ थी। बड़े ही आपने दिल गिरफ्तार लहजे में कहा, मैंने मुसलमानों से 3 दफा कहा है कि एहराम खोल दो और कुर्बानी यहीं दे दो, कोई नहीं उठ रहा। उन्होंने मशवरा दिया, हुजूर आप जबान से कुछ ना फरमाएं, आप अपनी कुर्बानी दीजिए और एहराम खोल दीजिए, बस ये आपने आकर किया, आप सब खड़े हो गए। इसलिए कि वो सोचते थे पता नहीं अल्लाह का रसूल हमारा इम्तहान ले रहा है, क्या मामला है ये, या कोई सूरत हाल शायद बदल जाए। कभी ऐसा हुआ ही नहीं एहराम बांधा हुआ हो और बगैर हज या उमरा किए खोल दिया जाए। और ये कुर्बानियां तो थी हदियन बालगन काबा, ये काबे तक जानी थी, ये यहां कैसे हम इसको जिबा कर दें? लेकिन ये कि जब हुजूर ने कर दिया सब, तो हुक्म दे तो बढ़े और हुक्म दे तो रोक दे। इसी तरीके से गज़वा उहुद में 35 हजरात से गलती हो गई। हुजूर ने कहा था ये 50 तीरंदाज यहीं पर रहेंगे, किसी सूरत यहां से नहीं टलेंगे। फतह हो गई, अब इनमें इख्तलाफ हो गया। हुजूर ने तो शिकस्त की सूरत में कहा था कि चाहे हम सब कत्ल हो जाएं और हमारी बोटियां तुम देखो कि चीले और कव्वे खा रहे हैं नोच नोच कर, तब भी यहां से मत हिलना, अब तो फतह हो गई है, चलो।
जो लोकल कमांडर थे वो कहते रहे कि नहीं मत हिलो यहां से। 50 में से 35 चले गए, फतह शिकस्त में बदल गई, 70 सहाबा शहीद हो गए। मैंने आपको 3 वाकयात बता दिए, 2 सीरत से और 1 आज की। जब तक डिसिप्लिन जमात ना हो। और आज का और वाकया यह है कि चूंकि हमारे अफगान मुजाहिदीन ने कुर्बानियां दी, 15 लाख आदमी अब तक कहते हैं कि खत्म हो चुका है, 50 लाख आदमी बेघर हुआ है, 1 अमीर से बैत की थी और करके तोड़ दी, अब्दुल रसूल सयाफ, उनसे बैत की इन सब ने, हिकमतयार ने और रब्बानी ने और इन सब ने की, और की कहां, काबे में, हरम में बैठकर बैत की, पाकिस्तान में आकर तोड़ दी। उसकी सजा है जो भुगत रहे, जो अब जिहाद फी सबीलिल्लाह फसाद फी सबीलिल्लाह बन गया है। वैसे मुझे उम्मीद है अल्लाह ताला कोई ना कोई खैर बरामद करेगा, बहुत से लोगों ने बड़े खुलूस के साथ जाने दी है, तो रंग लाएगी हिना पत्थर पे घिस जाने के बाद, जैसे उन 35 सहाबा की गलती की अल्लाह ने सजा दी, ऐसे ही इनकी गलती की सजा जब अल्लाह की हिकमत में मुकम्मल हो जाएगी, फिर इंशाल्लाह उनकी कुर्बानियां रंग लाएंगी। बहरहाल पहला काम अफराद को तैयार करना, ईमान पैदा करना, कुरान के जरिए करना, उसके नूर से अपने बातिन को मुनव्वर करना, और फिर मुनज्जम हो जाना 1 अमीर से बैत करके। ये ताकत फर्ज कीजिए इस वक्त 500 अफराद ऐसे हैं, तो क्या 500 अफराद बगावत कर सकते हैं? 8-10 लाख तो फौजी होगी पाकिस्तान की, क्या करेंगे आप? फिर एयरफोर्स भी है। हाफिजुल असद ने 1 दिन में 20,000 इख्वानियों को खत्म कर दिया शहर हमा में, तो सूरत हाल बड़ी काबिल गौर है कि नहीं, क्या करें? मेरे नजदीक जब तक कम से कम 1 लाख आदमी ऐसा तैयार ना हो जाए, सिर्फ 3 काम करते रहिए, जो आए वो यही काम शुरू कर दे ताकि आगे बढ़े। 500 हैं वो 500 1000 बने, 1000 2000 बने, 2000 4000 बने, और जब तक वो 1 लाख की फिगर कम से कम, ये भी अंदाजे की बात है, ना हो जाए, यही 3 काम। वो 3 काम कौन से? वो भी मैं कहीं से अपने पास से अपनी जेब से कुछ नहीं आपके सामने रख रहा, कुरान की आयत, वल तकुम मिनकुम उम्मतुन यदउना इलल खैर व यामुरून बिल मारूफ व यनहौना अनिल मुनकर व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। खैर की दावत देते रहो, और सबसे बड़ा खैर कुरान है, हुवा खैरुम मिम्मा यजमाउन। कुरान की तरफ लोगों को बुलाते रहो, कुरान के नूर को आम करते रहो, नेकी का हुक्म देते रहो, बदी से रोकते रहो, लेकिन सिर्फ जबान से, हाथ से नहीं। अपने घर में ताकत इस्तेमाल करो, वहां के तो तुम हेड हो, और नहीं हो तो डूब मरो अगर नहीं हो अपने घर में भी। और ये हदीस है हुजूर की, उमूरुकुम इला निसाएकुम, जब तुम्हारे मामलात तुम्हारी औरतों के हाथ में आ जाए, फबतनुल अर्द खैरुल लकुम मिन ज़हरहा, तो तुम्हारा जमीन की पेट में दफन हो जाना बेहतर है उसकी पीठ पर चलने से। पीठ पर चलते हैं जिंदा, और कब्र में दफन होते हैं पेट के, जमीन के पेट में मुर्दा। इसीलिए मैं कह रहा हूं, बुरा ना मानिए, अगर आपके अपने घर में आपका हुक्म नहीं चलता तो डूब मरना चाहिए, या निकल भागिए वहां से, हिजरत कीजिए। बहरहाल ये काम किया हुआ हो अपना, और उसके बाद ये 3 काम, लेकिन जबान से। जब 1 लाख हो जाए, फर्ज कीजिए 2 साल में हो जाए, 6 साल में हो जाए, 8 साल में हो जाए, नहीं होते मेरी जिंदगी में तो मुझ पर कोई जिम्मेदारी नहीं है। 950 बरस तक अगर हजरत नूह अलैहिस्सलाम को आदमी नहीं मिले तो उन्होंने अगला कदम नहीं उठाया। कुरान में अगर 950 का हिस्सा ना आ गया होता तो मैं कभी मानता ही ना। वलकद अरसलना नूहन इला कौमिही फलबिसा फीहिम अल्फ सनतिन इल्ला 50 आमा, 950 बरस तक रहे हैं हजरत नूह, और सुना यह है कि 72 अफराद आए, गोया के 15 बरस में 1 आदमी आया। तो अगला कदम कैसे उठा देंगे, किताल कैसे शुरू कर देंगे? नामुमकिन। अगर आपको मिल जाते हैं तो अब क्या करेंगे? अब नहीं, अनिल मुनकर बिल यद, ताकत के साथ, क्योंकि 1 लाख वोटों से आप इंकलाब बरपा नहीं कर सकते। वहां तो गिनती होगी, फासिक व फाजिर का भी 1 वोट और बड़े से बड़े मुत्तकी का भी 1 वोट,
نمبر دو، یہاں تو وہ سارے ووٹ جو ہیں 85% ووٹ بڑے زمینداروں، قبائلی سرداروں، وڈیروں اور جاگیرداروں اور خوانین کے قبضے میں، لہذا بہتر سے بہتر الیکشن ہو جائے، ٹرانسپیرنٹ سے ٹرانسپیرنٹ ہو جائے، کتنا ہی منصفانہ ہو جائے وہی آئیں گے۔ شہروں میں فرق پڑ سکتا ہے، کراچی میں، لاہور میں، عام طور پر شہروں میں پھر سرمایہ دار آئے گا، الا یہ کہ کوئی خاص تحریک چل گئی ہو، جیسے ایم کیو ایم کی تحریک چل گئی، اس کے نتیجے میں جو ہے وہ نوجوان بھی آ گئے، ورنہ عام طور پہ سرمایہ دار۔ تو انتخابات سے نہیں، اب نہیں عن المنکر بالید، اب چیلنج دیا جائے گا یہ کام حرام ہے، ہم نہیں ہونے دیں گے، گھیراؤ کریں، پکٹنگ کریں، دھرنے ماریں، جو قاضی حسین احمد صاحب کل جا رہے ہیں دھرنا مارنے، لیکن وہ دھرنا نہیں ہے، انہوں نے غلط لفظ استعمال کیا ہے، وہ تو مظاہرہ کرنے جا رہے ہیں۔ دھرنا تو یہ ہوتا ہے کہ وہاں بیٹھ جائیں، جیسے سیو نے دھرنا مارا تھا 50,000 نے 1980 میں، سیکرٹریٹ کا گھیراؤ کر کے بیٹھ گئے، 3 دن تک بیٹھے رہے، نہیں اٹھیں گے یہاں سے جب تک کہ ہمیں یہ ایشورنس نہ دی جائے کہ ہمیں زکوٰۃ سے مستثنا کیا جائے گا، ہم زکوٰۃ اس حکومت کو دینے کو تیار ہیں۔ مارشل لا ایڈمنسٹریٹر کی ناک رگڑی گئی زمین میں، اور مارشل لا ابھی بوڑھا نہیں ہوا تھا، کمزور نہیں ہوا تھا، ابھی تو 3 سال کی عمر تھی، 1977 میں مارشل لا آیا تھا، 1980 کا یہ واقعہ ہے۔ انڈر ٹیکنگ دی ہے ریٹن کہ آپ کو زکوٰۃ سے مستثنا کر دیا جائے گا، تب وہ اٹھے ہیں، ورنہ کہتے تھے مارو گولیاں، نہیں اٹھے۔ یہ طریقہ ہے، اور یہی طریقہ اس آخری شکل میں ایران میں ہوا، وہاں گولیاں چلی، یہاں تو گولی نہیں چلی۔ کیوں نہیں چلی؟ ضیاء الحق جو ہے اور کچھ بھی تھا یا نہیں تھا، سمجھدار آدمی تھا، اسے معلوم تھا فوج میں شیعہ بھی ہیں، آفیسرز بھی ہیں، بڑے جرنیل بھی ہیں، پولیس میں ٹاپ کے آفیسرز میں شاید اکثریت ہی ہو شیعوں کی، ذرائع ابلاغ شیعوں کے ہاتھ میں ہے، بیوروکریسی ہماری جو ہے اس میں شیعہ بہت مؤثر ہے۔ تو اس ملک کا معاملہ ایسا نہیں ہے شیعوں کے اوپر گولی چل جائے تو کیا قیامت آ جائے، کیا پتہ۔ لہذا اپنی مونچھ نیچے کر لی، ناک رگڑ دی، اپنی وہ جو بھی ہو سکتی تھی رسوائی اس شخص نے گوارا کر لی، لیکن وہ کام نہیں کیا کہ گولیاں چلاتا۔ لیکن یہ کہ ایران میں تو گولیاں چلی، لوگوں نے جانے دیں، لیکن پھر شاہ کو بھاگنا پڑا کہ نہیں؟ ہمارے بیچارے جتنے بھی دنیا کے اندر تحریکیں ہیں یا تو بیلٹ کے چکر میں ہیں، الیکشن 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 الیکشن، 45 برس ہو گئے الیکشن لڑتے ہوئے، کچھ ہاتھ نہیں آیا، لیکن الیکشن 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 الیکشن، یا پھر جو لوگ الیکشن سے مایوس ہوتے ہیں بیلٹ سے، تو بلٹ، اب وہ کوئی چھاپا مار، جیسا کہ الجزائر میں ہو رہا ہے، جیسا کہ مصر میں ہو رہا ہے، کوئی ٹورسٹ بس جا رہی ہے بم مار دیا، خالص غیر اسلامی کام ہے، ان کا کیا جرم ہے، کس گناہ میں تم نے جرم اس کو مارا ہے، لیکن نہیں چل رہا۔ تو یہ مس گائیڈڈ میزائلز ہیں، اس وقت میں کہا کہتا ہوں میزائل، گائیڈڈ میزائل تو آپ نے سنا ہوگا، یہ ہماری یہ تحریکیں مس گائیڈڈ میزائلز ہیں، یا بیلٹ یا بولٹ، حالانکہ درمیانی راستہ ہے جس کو گاندھی نے نام دیا تھا نان وائلنٹ نان کوآپریشن۔ کتنی معصوم سی بات تھی، ہم کپڑا نہیں پہنیں گے برطانیہ کا، مانچسٹر کی ملیں بند ہونے لگیں، اتنے بڑے ملک میں کپڑا آ رہا تھا، کاٹن یہاں سے لے جاتے تھے اور بہترین کی جو کاٹن سستے ترین داموں لے گئے اور کپڑا وہاں سے بنا کر بھیجا اور مہنگا ترین بیچ دیا، عیش کر رہے ہیں، صحیح صاحب ہم تو چرخہ چلائیں گے، سوت کاٹیں گے، اس کا کھدر بنائیں گے، وہ پہنیں گے، دن میں تارے نظر آ گئے، کتنی معصوم بات تھی۔ پرماتما کا سمندر ہے، اس میں پرماتما نے اس نے نمک پیدا کیا، ہم تو نمک بنائیں گے جا کر، اس کا کیا مطلب تھا؟ برٹش انڈیا کی ٹیکسیشن پالیسی ایکسائز ڈیوٹی تھی، گویا کہ چیلنج کر دیا، گولیاں بھی چلی، مولانا ابوالکلام آزاد زخمی ہوئے اس کے اندر جب وہ لاٹھی چارج ہوا ہے، کہ ہوا کیا لوگوں نے۔ لیکن اس سے آگے کی نوبت اس لیے نہیں آئی کہ انگریز یہاں سے رخصت ہو گیا کچھ خارجی اسباب کی وجہ سے، ایک تو دوسری جنگ عالمگیر کے بعد انگریز کی طاقت اتنی کم ہو چکی تھی کہ وہ اتنے دور دراز علاقوں پر اب تسلط برقرار نہیں رکھ سکتا تھا، کچوبر نکل چکا تھا اس کا، بھرکس نکال دیا تھا ہٹلر نے۔ ثانیاً امریکہ آ گیا تھا انٹرنیشنل سین پر
और अमेरिका के लोग जो है वो आज़ादी की तहरीकें जहां भी कहीं थी उनकी हिमायत कर रहे थे, लिहाजा अंग्रेज को जाना ही जाना था। फिर तो खूनरेजी हिंदू मुस्लिम की हुई है ना, कोई अंग्रेज के खिलाफ तो बगावत नहीं करनी पड़ी, वो तो जा ही रहा था। लेकिन ये कि इसका आखिरी सीन आपको ईरान में नजर आ गया, हजारों ईरानियों ने जाने दिए, तब शाह भागा है। इसलिए कि जैसे लाहौर में भुट्टो ने कहा था मेरी कुर्सी बहुत मजबूत है, लेकिन जब लाहौर में ब्रिगेडियर्स ने इनकार कर दिया कि हम मजीद नहीं मारेंगे आदमी, गो एंड हैव ए पॉलिटिकल सॉल्यूशन, नो मोर शूटिंग, आखिर हमारी अपनी कौम है, हमारे भांजे भतीजे तो है, कौन है ये, कोई गैर कौम तो नहीं है। यही खतरा हो गया था उसको, शाह को, कि अब मेरी बारी आएगी और ये मेरी तरफ रुख करेंगे, तो भागा है वहां से। और आर्या महर बनने का ख्वाब देख रहा था, 2500 साल जश्न मनाया था, 2 गज जमीन भी मिल न सकी कुएं यार में, फिर भागना पड़ा कि नहीं। तो मुसल्लह बगावत नहीं, बगावत गैर मुसल्लह, सिविल डिसओबीडियंस, उसके लिए अपनी जाने देने के लिए तैयार रहें, कोई किसी शय को नुकसान ना पहुंचाएं, किसी की जान और माल को। अब आप जो है ट्रैफिक लाइट्स जला दें वो तोड़ दें, और किसी के नियॉन साइन तोड़ दिए, किसी दुकान के जो है शी, किसका भाई किसका कसूर। बहरहाल ये तरीका है इनकलाब का। हमारा कुरान का पढ़ना पढ़ाना रिवायती नहीं है, हम इनकलाब के लिए कुरान का पढ़ना पढ़ाना कर रहे हैं, सिर्फ हुसूल सवाब के लिए नहीं। अल्लाह ताला हमारी मसाई को कबूल फरमाए और सवाब भी अता करे, लेकिन ये कि सिर्फ हुसूल सवाब नहीं है, ये ट्रेडिशनल और रिवायती काम नहीं है, बल्कि पहला कदम चूंकि है, मर्दाने कार कुरान के जरिए से तैयार होंगे तो कुरान का पढ़ना पढ़ाना इस दर हकीकत इनकलाबी अमल का पहला कदम है। अब मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला ये मरकज जो आपके शहर में कायम हो रहा है इसे बाबरकत बनाए, इससे यहाँ के लोग मुस्तफीद हों, अल्लाह ताला कुरान मजीद की दावत के ज़रिए से यहाँ के लोगों के अजहान को साफ करे, नफूस को पाक करे, दिलों को नूर ईमान से मुनव्वर करे, फिर उनके दिल के अंदर ये जज्बा पैदा करे कि इन्ना सलाती व नुसुकी व महया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم وفقنا أن نجاهد في سبيلك بأموالنا وأنفسنا اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين। दो मिनट बैठिए, शायद कुछ ऐलानात हैं। अलहुदा लाइब्रेरी की तरफ से तोहफा ज़रूर लेकर जाएं, ये मसनून दुआओं पर मुश्तमिल एक किताब है, वो चूँकि जो ज़रा बड़ी किताब थी वो तादाद में कम हो गई, तो पहले आने वालों को वो दी गई है और दूसरे जो देर में आए उन्हें छोटी मिली है। अब ये उनका अपना देर में आने वाला मामला है। यहाँ से अगर 100 रुपये की कुतुब की ख़रीदारी होगी तो उस पर 25 रुपये की कुतुब बिला कीमत मिलेंगी। बाद मगरिब सवाल और जवाब की नशस्त होगी, अपने नाम और मुकम्मल पते के साथ तहरीरी सवाल कीजिए, फ़िक़ही मसाइल से परहेज़ करें, फ़िक़ी मसाइल पूछ लीजिए, यहाँ उलमा मौजूद हैं उनसे पूछ लीजिए। मैंने ना फ़िका पढ़ी ना मैं मुफ्ती हूँ, कुरान मैंने पढ़ा है अल्हम्दुलिल्लाह, कुरान का पैगाम, कुरान का फ़िक्र, कुरान का फ़लसफ़ा, कुरान की हिकमत, अल्लाह ने जितना उसमें से मुझे हिस्सा दिया बाँट रहा हूँ, उसको फैला रहा हूँ। और मैं कहा करता हूँ लोगों से कि भाई मुझसे भी आके लोग फतवा मांगते हैं ना, मैं कहता हूँ आँख के डॉक्टर को तुम कान नहीं दिखाते और कान के डॉक्टर को आंख नहीं दिखाते, 2 इंच का फासला है, और तुम समझते हो कि दीन का जो नाम ले उसे मुफ्ती भी होना चाहिए। मैं मुफ्ती नहीं हूं, फतवा लेना मुफ्तियों से लीजिए। हाँ कोई बात है हिकमत की, कुरान के फलसफे की, पैगाम की, वो मुझसे समझिए, मैं उसको जो भी है मेरे पास में बयान करूंगा। तो सवालात जो भी हों जो मैंने अर्ज किया है उससे मुतालिक कोई इश्काल हो सवाल हो जरूर कीजिए। तैयब साहब की तरफ से है यहाँ मौजूद हसन तैयब साहब, सवाल करने वाले सवाल दे के चले गए, ये आपका है सवाल है, अच्छा माशाल्लाह बैठो बैठो। इन्होंने लिखा है पाकिस्तान निज़ाम इस्लाम की तजर्बेगाह के लिए बनाया गया था, लेकिन 50 साल गुजरने के बाद भी इसका निफास क्यों नहीं हो सका।
क्या उम्र है तुम्हारी? 12 साल। किसने ये सवाल सिखाया तुम्हें? एक अंकल ने दिया था। अच्छा बैठो। इसमें एक तो गलती ये है कि पाकिस्तान निजाम इस्लाम की तजर्बेगाह के तौर पर नहीं बनाया गया था, बल्कि इसलिए बनाया गया था कि इसे पूरी दुनिया में इस्लाम का नमूना बनाएं। तजर्बेगाह तो होता है किसी ऐसी चीज़ के लिए जिसके बारे में मालूम ना हो और एक्सपेरिमेंटेशन के ज़रिए से पता किया जाए कि उसमें कोई अच्छाई है कि नहीं है। इस्लाम के बारे में ये तसव्वुर हम नहीं करते हैं। हमारे नज़दीक ये अल्लाह का दिया हुआ निज़ाम है और अल्लाह ताला का इल्म कामिल, हिकमत कामिल, और फिर अल्लाह ने दिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से, और उन्होंने इसे नाफिज़ करके दिखाया, जिसको पूरी दुनिया मानती है कि उससे बेहतर निज़ाम दुनिया में आज तक कभी कायम नहीं हुआ। दुश्मन भी मानते हैं। तो अब उसके लिए किसी तजर्बेगाह की ज़रूरत नहीं है, बल्कि सिर्फ ये कि कायम करने के लिए। चुनांचे कायदे आज़म के अल्फाज भी यही थे कि हम पाकिस्तान इसलिए चाहते हैं कि इस्लाम के उसूल हुर्रियत व अख़ुवत व मुसावात का एक नमूना दुनिया के सामने पेश करें। और यहाँ याद कर लीजिए, चूँकि मेरी तकरीर में बात आई थी, एच जी वेल्स ने यही तीन अल्फाज इस्तेमाल किए थे, ह्यूमन फ्रीडम, फ्रेटर्निटी एंड इक्वलिटी। तीन अल्फाज, इंसानी हुर्रियत, इंसानी मुसावात और इंसानी ब्रदरहुड, इंसानी अखुवत। इन तीन अल्फाज ही को कायदे आज़म ने इस्तेमाल किया। हम पाकिस्तान इसलिए चाहते हैं कि इस्लाम के उसूल हुर्रियत व अखुवत व मुसावात का एक नमूना दुनिया के सामने पेश करें। तो इसे लाइट हाउस बनना था, तजर्बेगाह नहीं। क्यों नहीं हो सका, ये बात बहुत अहम है। उसका एक सबब तो ये है कि जिस जमात ने पाकिस्तान बनाने की मुहिम को चलाया, वो खुद एक मजहबी जमात नहीं थी, कौमी जमात थी। उसकी क़यादत मजहबी लोगों पर मुश्तमिल नहीं थी, बल्कि ज़्यादातर वो प्रैक्टिसिंग मुसलमान भी नहीं थे। लिहाजा एक कौमी तहरीक से कौमी रियासत तो वजूद में आ सकती है, इस्लामी रियासत वजूद में नहीं आ सकती। और ये बात मौलाना मौदूदी ने कही थी और सही कही थी। और इस हवाले से कायद आज़म का या मुस्लिम लीग का ये एहसान तो हमें मानना है कि उन्होंने मुल्क ले दिया कि यहाँ इस्लाम कायम किया जा सकता है। अगर ये पूरा हिंदुस्तान एक वहदत की हैसियत से आज़ाद होता तो उसके अंदर इम्कान ही नहीं था। यहाँ इम्कान तो पैदा हो गया ना कि मुसलमान अजीम अक्सरियत में है, तो अब वो चाहें तो निज़ाम कायम कर लें। वो तो है, लेकिन ख़ुद मुस्लिम लीग के हाथों इस्लामी निज़ाम के आने की कोई तवक्को नहीं हो सकती थी, इसलिए कि वो ना उलमा पर मुश्तमिल थी, ना वो मजहबी लोगों की क़यादत उसकी थी। दूसरा असल सबब मेरे नज़दीक ये है कि मजहबी जमातों ने बहुत बड़ी गलती की कि वो इंतखाबी सियासत में आकर उन्होंने इस्लाम के मसले को अपना जमाती मसला बना लिया, पार्टी इशू बन गया, कंट्रोवर्शियल इशू बन गया, इख्तलाफी मसला बन गया, मुतनाज़ा मसला बन गया। होना वो चाहिए था कि साहब हमें तो इस्लाम चाहिए, इख्तदार नहीं चाहिए, आप इस्लाम नाफिज करें, अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला। तो जब तक 3 साल तक गाड़ी इधर चली, नतायज अच्छे निकले। 2 साल की मेहनत थी जिसके नतीजे में करारदाद मकासद पास हो गई। फिर अगले साल सन 50 में तकरीबन तमाम मुख्तलिफ फिकही मकातिब फिक्र के 31 उलमा ने 22 मुत्तफक अलैह निकात तय कर दिए कि ये दस्तूर की बुनियादें हैं, इन पर हम मुत्तफिक हैं। शिया, सुन्नी, अहले हदीस, हनफी, देवबंदी, बरेलवी, जमात इस्लामी, ये सब के सब उसमें शामिल थे। 51 में गलती हुई सबसे पहले मौलाना मौदूदी से कि वो पंजाब के इलेक्शन में आ गए, चारों शाने चित भी गए, कोई एक आदमी भी उनको मिला नहीं। लेकिन अब इस्लाम एक जमात का इशू बन गया, तो जो उस जमात के साथ नहीं है गोया कि वो इस्लाम के साथ नहीं है, ये गलती हुई है। उसमें मजीद जो है, जिसे कहते हैं टू ऐड फ्यूल टू फायर, आग के ऊपर आपने और पेट्रोल फेंक दिया, वो ये है कि अब 4-4 जमातें इस्लाम के नाम पर वोट मांगने लगी, तो 4 इस्लाम हो गए, वोट तकसीम हो गए। नतीजा ये हुआ कि सेकुलर लोगों की मौज बन गई। और जब 4 आदमी इस्लाम के नाम पर वोट मांगते थे तो हर एक को ये कहना पड़ता था कि मेरा इस्लाम असली है, बाकी 3 का नकली है।
इससे मजीद मुसीबत ये हुई कि हमारे यहाँ फिरके वारियत के अंदर नहायत शिद्दत आ गई। ये ब्लंडर हुआ है और अब भी अगर ये बात नहीं समझेंगे, जैसा कि मैंने कहा, नेक नियती से हुआ, किसी की नियत पर हमला नहीं है, गलती हो जाती है। सिर्फ नबी होता है कि जो गलती से मासूम होता है। नबी के बाद मासूमियत ख़त्म हो गई। अहले तशय्यो के नज़दीक उनके 12 इमाम भी मासूम हैं। आगा खानियों के नज़दीक प्रिंस अली खान, ये प्रिंस अब्दुल करीम आगा खान, वो भी मासूम है। लेकिन अहले सुन्नत के लिए मासूमियत खासा नबूवत है, नबूवत ख़त्म, मासूमियत ख़त्म। जो भी उठेगा उससे गलती हो सकती है, तो गलती हुई है नेक नियति से, लेकिन उसके लिए चाहिए ये कि अब उसको समझ लें कि ये गलती हो गई, उसको दुरुस्त करें। बैलेट और बुलेट के दरमियान का वो रास्ता है जो मैंने आपके सामने पेश किया। और कोई सवाल हो तो बताइए जी। नहीं, ये तो फिर जब आपने ऐलान किया था कि लिख के दें, तो अब ये क्यों दे रहे? आप सवाल लिख लीजिए, कागज पेंसिल अभी आपको दे देते हैं। लाइए कागज पेंसिल, एक ऐलान करके फिर उसके खिलाफ वर्जी ना करें। और भी किसी साहब को सवाल करना हो तो कागज पेंसिल हाजिर है, मुख्तसर तरीन अल्फाज में अपना सवाल लिखें। वो अंकल कहाँ चले गए? जिस अंकल ने ये सवाल आपको दिया था वो कहाँ चले गए हैं? अंकल मौजूद हैं? आपका सवाल था, किसी और साहब का सवाल तो नहीं है कि कागज पेंसिल दरकार हो, वरना फिर वक्त लगेगा ज्यादा। अहमद हुसैन, बहुत खुशी हुई है इस बच्चे के सवाल से। कहते हैं जिहाद के लिए कोई उम्र मखसूस है या कि नहीं है? बेटे, पहली बात तो यह है कि जिहाद और क़िताल में फ़र्क है। जिहाद के लिए कोई उम्र नहीं है, हर हाल में हर उम्र में जिहाद कर सकता है मुसलमान। अपने नफ्स के ख़िलाफ़ जिहाद करना होता है। नफ्स तो चाहता है कि मैं नमाज ना पढूं, सोया रहूं, लेकिन नफ्स के ख़िलाफ़ जिहाद करेगा कि भाई फजर का वक्त है, मुझे अब नमाज पढ़नी है, नफ्स को पसंद हो या ना हो, ये नफ्स का जिहाद है। फिर दीन को का इल्म हासिल करना, उसको फैलाना, उसमें वक्त लगेगा, सलाहियत लगेगी, मेहनत करनी पड़ेगी, ये भी जिहाद है। तबलीग जो है वो दीन का, खैर हुकुम मन तअल्लम अल-क़ुरान वअल्लमा, ये भी जिहाद है। और यहाँ तक हदीस में हुज़ूर ने फरमाया है मन जाहुल मौत वहुआ यतलुबुल इल्म ले युहया बिल इस्लाम फबैनहु व बैनन नबीयीना दरजतुन वाहिदतुन फिल जन्नत औ कमा कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जिस शख्स को, जिस नौजवान को, जो भी हो, जिसे मौत आ गई इस हाल में कि वो अभी इल्म हासिल कर रहा था लेकिन नीयत ये थी कि इस इल्म के ज़रिए से इस्लाम को ज़िंदा करेगा, अभी इल्म हासिल कर ही रहा था कि मौत आ गई, तो भी उसका जन्नत में मकाम सिर्फ एक दर्जे कम होगा। लिहाजा ये जिहाद तो हर वक्त है। बाकी जिसका नाम किताल है, जंग, उसके लिए जाहिर बात है कि आदमी को बालिग होना चाहिए, बच्चों के करने का वो काम नहीं है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ग़ज़वा बद्र में के लिए जब कर रहे थे तो कुछ नौजवानों ने कोशिश की थी कि हम भी जाएंगे, तो बाद लोगों को उन्होंने रद्द कर दिया था। एक नौजवान को ले लिया, दूसरे ने कहा मैं इसे पछाड़ सकता हूँ, तो कहा अच्छा कुश्ती लड़ो, पछाड़ दिया तो उसे भी ले लिया। तो मतलब ये कि कुछ ना कुछ, जो कोई ना कोई उसमें शर्तें हो सकती हैं, हदूद हो सकते हैं कि जंग के काबिल उम्र में आदमी हो तो उसके जंग उसी पर फर्ज हो।
बहरहाल ये सवाल आप कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है। अल्लाह ताला आपको सबसे पहले नफ्स के खिलाफ और दीन की दावत व तबलीग के लिए इल्म हासिल करने वाला जिहाद करने की तौफीक अता फरमाए। ये किन साहब का सवाल है, क्या नाम है आपका जी? इस पर अपना नाम लिखिए और पता लिखिए, हम तो आपका पीछा करेंगे, फिर छोड़ेंगे थोड़ा ही। इस नौजवान का सवाल ये है, मेरा सवाल जिहाद के बारे में है जिसके मुताबिक तबलीगी जमात वालों का ख्याल है कि पहले ईमान बनाओ फिर जिहाद करो, जबकि हिजब मुजाहिदीन हरकतुल अंसार लश्कर तैयबा के बाद लोगों से बात हुई है तो उनका भी जिहाद ज़्यादा ज़रूरी है, आप क्या फरमाते हैं? जिन्होंने ये बात कही है कि जिहाद ईमान से ज़्यादा ज़रूरी है बत नज़दीक, तो बहुत गलत बात कही है। ईमान तो लाजमन पहले है, लेकिन इसका कोई ऐसा मसला नहीं होता कि ईमान इतने दर्जे का हो जाए तो जिहाद फ़र्ज होगा, क्योंकि हमारे पास ईमान को नापने का कोई आला नहीं है, समझ रहे मेरी बात? लेकिन ये कि ये ज़रूरी है कि ईमान हो तभी तो जिहाद जो है वो फिर फी सबीलिल्लाह होगा, फिर उसमें शहादत मिलेगी। ईमान ही नहीं है तो काय के लिए लड़ रहा है? अपनी बहादुरी दिखाने के लिए लड़ रहा है या अपनी कौमी हमीयत में लड़ रहा है? हुजूर से पूछा गया कि एक शख्स जिहाद करता है, किताल में हिस्सा लेता है माले गनीमत के लिए, दौलत मिल जाएगी, एक शख्स हिस्सा लेता है किसी हमीयत कौमी के अंदर कि किसी ऐसे कौम के खिलाफ जिहाद है जिससे कोई पुरानी दुश्मनी चली आ रही थी तो अब दुश्मनी निकालेंगे, कोई अपने शुजात के इजहार के लिए करता है, तो इनमें से कौन मुजाहिद फी सबीलिल्लाह है? आपने फरमाया इनमें से कोई मुजाहिद फी सबीलिल्लाह नहीं। मुजाहिद फी सबीलिल्लाह सिर्फ वो होता है जो सिर्फ इसलिए जंग करे कि अल्लाह का कलमा अल्लाह का दीन सरबलंद हो जाए, कोई और नीयत हो गई तो फिर वो जिहाद रहा ही नहीं। तो ईमान तो यकीनन पहले शर्त है और लाजिम है, लेकिन ईमान ऐसी चीज़ नहीं है कि थर्मामीटर लगा के देख लिया कि अब 98.4 डिग्री ईमान हो गया तो नॉर्मल है लिहाजा आप चलो जिहाद में। तो ये कि जिहाद भी आदमी करता है और उसमें ईमान भी बढ़ता है, उसके ज़रिए से भी बढ़ता है, लेकिन जिहाद जैसा कि मैंने इस बच्चे के जवाब में कहा है कि जिहाद सिर्फ किताल का नाम नहीं है, जंग का नाम नहीं है, अपने नफ्स के खिलाफ जिहाद, दावत इस्लामी के लिए तबलीग के लिए जिहाद जो तबलीगी जमात कहती है। तबलीगी जमात में कसर यह है कि वो अगली बात कहते नहीं कि हमें इनकलाब भी बर्पा करना है, हमें इस्लाम का निज़ाम भी कायम करना है, वो नहीं करते। ये लोग पाकिस्तान में ये काम नहीं करते और जिहाद कहीं कश्मीर में कहीं अफगानिस्तान में, तो दोनों गलत है। आपको अगर जिहाद करना है अल्लाह तौफीक दे तो पहले अपने नफ्स के खिलाफ जिहाद करके उसे अल्लाह का मुती बनाए, फिर दीन की दावत दे लोगों को, जब लोग इतनी तादाद में जमा हो जाए, पहला फर्ज इस मुल्क में इस्लाम कायम करना है, पहली जिम्मेदारी हमारी ये है, उसके लिए जद्दोजहद की। मोहम्मद अजीम शकील साहब, अच्छा नौजवान, अपने नफ्स को कैसे मारा जा सकता है और नफ्स की तफसील हो सके तो बयान कर दें। देखिए नफ्स का लफ्ज कई मानी में इस्तेमाल होता है, इसके कोई एक मानी नहीं है। एक नफ्स आता है पूरी पर्सनैलिटी के लिए, ये मेडिकल के स्टूडेंट हैं तो मैं ज़रा उसके हवाले से उनको बता रहा हूँ, मेरी पूरी ज़ात गोया कि मैं एक नफ्स हूँ, इस मानी में अल्लाह ने अपने लिए भी लफ्ज इस्तेमाल किया है, वयुहज़्ज़िरुकुमुल्लाहु नफ्सा, अल्लाह तुम्हें अपने आप से यानी अल्लाह अपनी ज़ात से डराता है, तो ज़ात बारी ताला के लिए भी लफ्ज नफ्स आ गया। एक नफ्स इस मानी में होता है कि जो इड और लिबिडो है, हमारे जो हैवानी तकाजे हैं वो नफ्स है, वो नफ्स अम्मारा है, बाकी नफ्स मुतमईना नफ्स लवामा, हमारे अंदर ज़मीर भी एक शय है जो बदी पर मलामत करती है कि तुमने ये काम अच्छा नहीं किया, गलत काम किया,
कोई शय अंदर ही से, तो नफ्स लवामा है, ज़मीर जिसे हम कहते हैं, माई कॉन्शंस इज बाइटिंग मी, वो भी नफ्स है। तो नफ्स अम्मारा को आमतौर पर जो बुराई का हुक्म देता है, इड और लिबिडो, उसे तो अपनी सेटिस्फेक्शन चाहिए, सेंशुअल ग्रेटिफिकेशन चाहिए, उसे इससे गरज नहीं हलाल से हो, हराम से हो, जायज़ से हो, नाजायज़ से हो। इस नफ्स को कंट्रोल करना उसके लिए ज़रूरी है कि ईमान दिल में पैदा किया जाए, यकीन हो कि अल्लाह है और मुझे देख रहा है, तो नफ्स क्या फिर जो है आप मुकाबला कर सकेंगे। जैसे कि अगर कॉन्स्टेबल खड़ा हुआ है चौराहे पर तो आपकी मोटरसाइकिल ठीक जगह आकर रुक जाएगी, और कॉन्स्टेबल अगर नहीं है तो आप दाएं बाएं देखेंगे, ट्रैफिक तो है नहीं, निकल जाओ, क्या हो गया, सुर्ख लाइट है तो क्या है। अगर यकीन हो कि अल्लाह मुझे देख रहा है तो आप कोई गलत हरकत नहीं करेंगे। तो ये यकीन पैदा करना, ये दर हकीकत नफ्स को कंट्रोल करने का सबसे बड़ा ज़रिया है। और यकीन पैदा करने के लिए कुरान मजीद है, जो मैंने आज तकरीर की थी, अगर शुरू से आप थे तो मैंने मुफस्सल बात उस पर की। बस जी, सुभानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैक।